तो हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं देसी यूट्यूबर और मैं सर्वेश स्वागत करता हूं फिर से मेरे इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स आइए आज आप लोगों को दिखाते हैं सारनाथ मिनी जू। छोटा चिड़ियाघर है सारनाथ में, आइए आज आप लोगों को वो दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स सारनाथ चिड़ियाघर में जाने के लिए आप लोगों को लेना पड़ेगा 10 रुपये का टिकट, और ये टिकट हम ले चुके हैं। आइए आप लोगों को भी दिखाते हैं ये टिकट कैसा है। तो फ्रेंड्स ये रहा वो टिकट जो सारनाथ मिनी जू में जाने के लिए मिलता है, और इसे लेने के लिए आपको 10 रुपये देने पड़ेंगे, तब जाके आप मिनी जू में आएंगे और देखेंगे। तो फ्रेंड्स धूप बहुत ज़्यादा है, हवा भी बड़ी तेज़ चल रही है, और चलिए आप लोगों को दिखाते हैं वाराणसी सारनाथ का मिनी जू, जिसमें बहुत अच्छे अच्छे पक्षी हैं और मगरमच्छ भी है और हिरन भी है। आइए दिखाते हैं आप लोगों को बैक कैमरे से। तो फ्रेंड्स देखिए, इस पानी में रहते हैं मगरमच्छ, जो कि इस समय नहीं दिख रहे हैं। इस समय दोपहर के 2 बज रहे हैं। धूप इतनी तेज़ है कि सारे मगरमच्छ जो है पानी के अंदर डूबे हुए हैं और नहीं दिख पा रहे हैं, जिससे हम आप लोगों को नहीं दिखा पा रहे हैं यहाँ के मगरमच्छ को। तो आइए आगे आप लोगों को दिखाते हैं हिरन और से अच्छे अच्छे पंछियों को। अगर दिख जाएगा मगरमच्छ तो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। तो चलिए आगे दिखाते हैं हिरन को। तो फ्रेंड्स देखिए, ये रहा हमारे पीछे हिरनों का झुंड। हो सकता है आप लोगों को दिख रहा हो। चलिए आप लोगों को बैक कैमरे से दिखा देंगे, और पहले देख लीजिए जितना दिखता है। ये पीछे देखिए है हिरनों का झुंड, और इस बांस की टहनियों के पीछे और भी हिरन है,
वो आपको दिखाते हैं। चलिए बैक कैमरे से। तो फ्रेंड्स यही था अपना सारनाथ मिनी जू। और लग गई है भूख, बहुत धूप भी है, तो चलिए कुछ नाश्ता कर लेते हैं, फिर चलते हैं घर।